नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं कोलबिल मिरर, हर पल आपके साथ। आसनसोल नगर निगम के वार्ड संख्या 73 के अकवन बगान माझीपाड़ा स्थित एक परिपक्व खदान में स्थानीय 3 युवक के डूबने से मौत हो गई थी, जिसके बाद आज पश्चिम बर्धमान जिला अध्यक्ष भाजपा अपने समर्थकों के साथ मृतक परिवारों के पास पहुँचे और उन्हें सांत्वना दी। इसके साथ ही उन्होंने आर्थिक सहायता प्रदान कर हर संभव सहायता देने का आश्वासन दिया। রাস্তাঘাট নাই, জল নাই, আমাদের বাথরুম মোদি বাড়ি দিচ্ছে, বাথরুম দিচ্ছে, কিচ্ছু আছে এখানে? আচ্ছা, চাল টাল পান কিছু? মাসে 1.5 কিলো না, বিপিএল কার্ডে যে 35 কেজি করে চাল দেওয়া হয় যেটা মাসে, ওটা পাননি? ছেলে ওই জন্য ছেলে এসে করতো কয়েক ফলে নাকি? হ্যাঁ, অভাবের জন্য, কষ্টের জন্য করতো। বাড়িতে আর কে কে আছে? আমার বাড়িতে আছে ও একটা ছোট ছেলে আছে। ও বিয়ে হয়েছিল? বাড়িতে তো অনেক নিয়ম কানুন আছে, সৎকার ফৎকার কিছু কাজকর্ম হয়তো কিছু আনার জন্য আমরা এসছি। বাবুল্লা পাঠিয়েছে, আমরা বিজেপি থেকে পুরো জেলার টিম এসছি, এখানে আমাদের পাশে আছি। এখানে যে শুনলাম যে আমি দেখলাম যে পুরো বাড়ি নেই, বাথরুম নেই, রাস্তা নেই, জল নেই, দুটা কি চাল পাওয়ার কথা কিছুই হয়নি এখানে। তো আমরা বাবুদাক যে বলছি যে এই গ্রামের অবস্থা কেমন আছে, এই অভাবের কারণে এই ধরনের যারা অসাধু ব্যবসায়ী তাই এইসব কাজ, এইসব কয়লা ফয়লা কাজ করতে যেয়ে এরকম মারা গেছে। তো কী করে করা যায়, গ্রামের উন্নয়ন কীভাবে করা যায় সেটা ভাবছি আমরা। আর আমরা তো কিছু করতে পারবো না, তো আমরা কিছু সাহায্য নিয়ে এসেছি। আমি রাখুন এটা বাড়ির ছেলে যে সাধুশান্তি করার জন্য যা যা খরচা হবে এটা করুন, বাকি আমরা আমাদের এখানে আমাদের অমিতার আছে, এখানে আমাদের সুব্রত আছে, জেলার টিম আসবে, পুরোজন আসবে, এসে চাল ডাল আরও কিছু লাগে বলবেন, এরা এসে দিয়ে যাবে। এটা রাখুন, এটা কাজকর্ম করুন, ঠিক আছে? বাড়িতে এমনি আর কি কাজকর্ম করতে কি করতো জলের ব্যবস্থা করেছে, সমস্ত যে কাজকর্ম এইসব কিছু পেয়েছেন? কিছু পাননি? বলেছিলেন কত কেজি পান চাল? পান কেজি পান? 9 কিলো সপ্তাহে কি মাসে? 9 কেজি মাসে? বাথরুম বলে পারেন? বাড়ি ফাড়ি কিছু হয়নি? তো ওখানে এমনি কি কাজ করতে কয়লা কাজ করতে গেছে? ছেলে পড়াশোনা করে কি ঠিক? আমার তো কিছু করার নেই, আমরা এসেছি বিজেপির পক্ষ থেকে এসেছি, বাবুল প্রধান মন্ত্রী আমাদের এখানে পার্টি থেকে এসেছি, যে ঘটনা শুনে এটা আমার তো করার তো কিছু নেই, বলবো এই ভাষায় কথা বলার কিছু জায়গা নেই। যার হারিয়েছে সেটা আপনারই হারিয়েছে,
তো ওর এসছি আপনাদের পাশে থাকার জন্য, যদি কোনো সমস্যা হয় অসুবিধা আমরা আছি পেছনে। আর বাড়িতে কাজকর্মের জন্য রাখুন, মন্ত্রী বাবুল সুপ্রিয় আছেন, তো আমি দেখে গেলাম রাস্তাঘাট, গ্রামের অবস্থা, ঘর বাড়ি পাচ্ছেন না, বাথরুম নেই, চাল নেই, জলের ব্যবস্থা নেই, নিকাশি নেই, বিদ্যুতের ব্যবস্থা, তো অনেক কিছু আছে, মন্ত্রীরা দিচ্ছে সেটা পাচ্ছেন না, সেগুলো নিয়ে আমরা বাবুলদাকে বলবো এবং এখানে তোকে আগামী দিনে কাউন্সিলরকে বলা এখানে কিছু ব্যবস্থা করা। তো আমরা মারা গেছে, আমাদের কোনো ভাষা তো নেই যে মারা গেছে, আমরা ছেলেকে আমি কী আমরা করতে পারি। তো আমরা এসছি পার্টির পক্ষ থেকে, আমরা পাশে পরিবারে আমরা সম্বন্ধে জানাতে এসছি এবং পাশে থাকবো, যদি কোনো সমস্যা অসুবিধা হয় আমাদের বলবেন। আর আমরা সাধ্য শান্তি তো বাড়িতে করতে হবে ছেলের জন্যে, মানে শান্তির জন্য কমসে কম আত্মসাথ শান্তি পাক, সেই জন্য আমরা কিছু হেল্প আপনাকে করছি, ঠিক আছে? তুমি দেখো, ঠিক আছে, সাধ্য শান্তি করো, বাকি চাল ডাল যদি লাগে আমাদের অমিত অসুবিধা বলবে, আকান বাগান মে ইত্যাদা গরিবী হ্যাঁ, আজ ইলিগাল মাইনিং কেউ চল রা হ্যাঁ, গরিবী কে চালান যা আপনার তিন নৌজওয়ান লড়কা আমারা যে এক্সপায়ার কর গিয়া ইলিগাল মাইনিং কে লিয়ে, ইসিলিয়ে হাম লোক ঠিক আছে সোচা কি আদিবাসী আমার এলাকা হ্যাঁ, আমার অধ্যক্ষ চিনে সামনে বলে চলে যাতে দেখতে হ্যাঁ, কিন্তু আমি তো বডি নিকলা ইসিলিয়ে আমরা নিয়ে আ পায়ে আমি বডি নিকলা ইসিলিয়ে আমরা না হ্যাঁ, আর মেরা অধ্যক্ষ নে হর পরিবার সে মিলে, হর পরিবার সে মিলনে কে বাদ উনি আপনা তরফ সে জিতনা হো সকে আমরা আপনা টুটি মন্ডল কা টুটি বিধানসভা কা কুছ চন্দা উঠা কর উন লোগো আদিবাসী দেখে আদিবাসী ফিল্ড হ্যাঁ, ইনকো যে মিলনা থা অভি তো মিলা নেই, সব আপনি লোক দেখ রে, কিন্তু ইনকো দু টাকা কিলো চাল নেই মিল রা না, কই শৌচালয় হুয়া না, কই আমার আবাস যোজনা হ্যাঁ, না আমার আয়ুষ্মান ভারত কাজ আমার মোদী জি নে কিয়া না, ইন লোক ইমপ্লিমেন্ট হ্যাঁ, এ মমতা সরকার কিছু কো ইমপ্লিমেন্ট করতে নেই দে রে হ্যাঁ, ইসকে চলতে আমার অধ্যক্ষ জি নে অ্যাসুরেন্স দিয়া কি আমলোক নে ইস রিপোর্ট কো আমারা বাবুল সুপ্রিয় মন্ত্রী জি কো রিপোর্ট দেঙ্গে ওর ইস গাঁও কা কিস তরিকে সে ভালা কিয়া যায় আমলোক করেঙ্গে কোশিশ করেঙ্গে। আমলোক নে দেখা কি তিন ঘর উজড় গিয়া উসকো বসানে কে লিয়ে ক্যা কুছ করেঙ্গে, হমলোগো কা দেখে জো আবাস যোজনা হ্যায় মোদী জি কা হম প্রয়াস কে, লেকিন সবসে বড়া চিজ হ্যায় কি কাউন্সিলর কো করনা পড়েগা সিগনেচার, আব কাউন্সিলর কর নেই রাহা কহীঁ পর, হমলোগো নে অ্যাপ্লিকেশন করবাতে হ্যায় ফরওয়ার্ড করবাতে হ্যায় করতে নেই হ্যায়, তো হমলোগো কো চারো তরফ মুশকিল, ফির ভি হমলোগ কোশিশ করেঙ্গে কিসি ভি হালত সে লোগ আবাস বসে ঘর বসে আমরা দেখে আচ্ছা ঘর বার দেখে কোশিশ করি। সুব্রত মিশ্রা মহামন্ত্রী ভাজপা, এই যে বেআইনি খনি দীর্ঘদিন ধরে যে চলে আসে আসানসোল শিল্পাঞ্চলে বাবুল সুপ্রিয় কেন্দ্র মন্ত্রী যেহেতু এখানকার সাংসদ, এখানে লক্ষ লক্ষ টাকা লুট হচ্ছে, এটা কি কেন্দ্র সরকার বসে বসে হাত খালি দিচ্ছে না বসে আছে? কিন্তু ল অ্যান্ড অর্ডারটা আপনাদের ল অ্যান্ড অর্ডার রাজ্য সরকারের হাতে আছে, এটা তো বাবুল সুপ্রিয় হাতে নেই, বাবুল সুপ্রিয় ম্যাক্সিমাম এগুলোতে অপোজিশন করতে পারেন, অপোজিশন করেছি আমরা, আমার প্রেসিডেন্ট সিএমডি অফিস ঘেরাও করেছে, আমার প্রেসিডেন্ট বিভিন্ন জিএমদেরকে ঘেরাও করেছেন, চিঠি দিয়েছি, নানান রকম হচ্ছে করসপন্ডিং করছি আমরা, কিন্তু কোনো শুনবাই হচ্ছে না, এটা একটা পার্লামেন্টেও আমাদের কোশ্চেন হয়েছে, পার্লামেন্টে বাবুল স্যার নিজে তুলেছেন জিনিসটা, তো হচ্ছে না, কারণ আমাদের বলতে পারেন আপনি আমাদের আমরা যতটুকু করার চেষ্টা করছি কিন্তু লয়ের মধ্যে আমাদের হাতে নয় কিছু করতে গেলে। কিছুদিন আগে রানীগঞ্জে মুকুল রায় এবং কি আরও বিভিন্ন দলের নেতারা মানে আপনাদের বিজেপির নেতারা এসেছিলেন, বলেছিলেন কি এইখানে কয়লা যেটা লুট হচ্ছে সেটাকে টোটালি বন্ধ করা হবে, সেটা কিন্তু কত এখনও তো কোনো সাফল্য দেখা যায়নি, সরকারের টাকা লক্ষ লক্ষ টাকা লুটের উপর লুট, আগামী দিন ভারত কিন্তু একদম ধ্বংসের পথে, এই মুহূর্তে বিজেপি সরকার থাকাকালীন এখনও তক্ষ মানে ভারত আমাদের ধ্বংসের পথে যাচ্ছে, যেটা বাংলা সেটা আছে আগে,
কেন কি সরকারের লুট হচ্ছে টাকা। এখানকার যে আমাদের কয়লা খনি, এখানকার রানীগঞ্জের চীনাকুড়ি, সে বিভিন্ন জায়গা থেকে কয়লা লুট হচ্ছে। দেখুন এখানকার আপনি দেখেছেন কিছুদিন আগে আপনার ডেপুটি মেয়র কাউন্সিলর তারা গিয়ে ডেমোনস্ট্রেশন দিচ্ছে থানাতে, যে তারা বিজেপির লোকদেরকে চোর ধরতে গেছে, যারা কাওয়ারিয়ার কাজ করতো, যাদের সাইকেল করে চলতো, তারা আজকে কোটি টাকার মালিক। আপনি স্যার কিন্তু ভুলছেন কি বিজেপির লোকরাই কিন্তু সেটা ক্রিয়েট করেছিল, বিজেপির লোকরাই, বিজেপি মহিলারাই, বিজেপি কর্মীরাই সে জায়গায় ফটো তুলে ছবি তুলে, এমনও আমাদের কাছে এভিডেন্স আছে যে আমি আপনাকে প্রমাণ দিতে পারি। আপনি এখনো দেখলেন বিটিএম অফ টিএমসি আমাদের বিজেপির ভিতরে আছে, আমরা একদিনে সব পরিষ্কার করতে পারবো না। আমার প্রেসিডেন্ট লেগে আছেন স্বচ্ছতা নিয়ে, আমাদের আমাদের স্বচ্ছতার অভিযান চলছে, কোথাও না কোথাও আমরা স্বচ্ছতা করি। এখন বিষয়টা হচ্ছে কয়লা যে বিষয় সেটা হচ্ছে এখানে স্টেট গভর্নমেন্টের বিষয় আছে। আমরা কেটে আগে বললাম যে চাবি খাড়ি কয়লা লোড হচ্ছে, তার মন্ত্রী চাবি খাড়ি কেড়ে পরে পুলিশকে দেওয়া হলো, আর পুলিশ এক ঘন্টার মধ্যে সেই চাবি খাড়ি মালেগায় চলে গেল। তো আপনি কী করবেন? কোন জায়গায় কোথায় হয়েছিল সেই জায়গাগুলো আমরা জানি। হ্যাঁ, তো বাবুল সুপ্রিয়কে আগে ট্রাকটাকে সাইড করা উচিত, ট্রাকটাকে সাইড করে নিয়ে ও গাড়ি ডাইরেক্ট যেয়ে পরে ড্রাইভারের ওইখান থেকে গাড়িটার চাবিটা নিয়ে আমি সঙ্গে ছিলাম গাড়ি জঙ্গলে খাড়ি লোড হচ্ছিল, জাস্ট পাশেই একশো দূরে ছিল, সেখানে চাবি খাড়ি নেওয়া হলো, চাবি খাড়ি 8টার মধ্যে চাবি খাড়ি পুলিশকে দেওয়া হলো, সেই পুলিশ চাবি খাড়ি পৌঁছে দিল কোথায়? মালিককে পৌঁছে দিল। সেখানকার আইসি স্টেটমেন্ট দিচ্ছে যে পথের কাজ নয়, এখানে আইনকে হাতে তুলে নেওয়া, এখানে যা ঘটবে সেই ঘটে এখানে থানাকে জানাবে, থানাকে গাড়ি পাঠাবে, কিন্তু এখানে থানার পুলিশ এবং তৃণমূল নেতা এবং কাউন্সিলর সম্পূর্ণ জড়িয়ে আছে, তার কারণে যা কিছু ঘটনা ঘটছে সংসদ ছেড়ে দেওয়া হচ্ছে। সম্পূর্ণ এখানে নেতা, এখানে কাউন্সিলর এবং পুলিশ সম্পূর্ণ যুক্ত আছে। যদি বাংলায় বিজেপি না আসছে এই পরিবর্তন হবে না। আমরা ক্ষমতা আসছে এক বছরের মধ্যে সমস্ত কয়লা বন্ধ করবো, কারণ যাদের সম্পদ নষ্ট হচ্ছে এটা করতে দেবো আমরা। अभी हम लोगों ने देखा कि हालिया दिनों में वार्ड नंबर 73 आरडी का एक गांव में अनफॉर्चुनेटली 3 लड़का की कोयला खदान में मौत हो जाती है। आज उनके घरों में बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट लखन गोराए अपने लाओ लश्कर के साथ उनके घर के जाते हैं, और जिनके साथ हादसा हुआ उनसे वो मुलाकात करके उनकी कुछ हेल्प भी करते हैं। आइए आज हमारे साथ उसी वार्ड के काउंसिलर नेपाल चौधरी है, उनसे जानते हैं ये कि पूरा मामला क्या है। सर, ये जो हादसा हुआ इसी दरमियान आपकी माँ की डेथ हो गई, हम लोग को भी दर्द हुआ। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि पूरे जो प्रोसेस चला लाश को निकालने में उसमें खड़े थे, ये शुरुआत कैसे हुआ, आप लोग कहाँ से किए थे? देखिए, लक्ष्मी पूजा के दिन बुध एतवार को दिन 6 बजे हमको खबर मिला, पूजा से उठे हमको खबर मिला कि ऐसा ऐसा बात है, वहाँ लड़का फंस गया कोई खदान में। हम तुरंत पुलिस प्रशासन को फोन किए, न्यासपुर आईसी बोले ठीक है, हम निकल रहे हैं, जा रहे हैं। वहाँ 6 बजे लगभग हम पहुँच गए, बड़ा हुई पहुँचे, तुरंत उल्टी आईसी हम लोग डीसीपी टोटल पहुँचे, पहुँच के देखे तो वहाँ एक खदान है, पुराना खदान, बहुत दिन का चला हुआ, वो झोप झाड़ से एकदम आदमी वहाँ खड़ा होने का जगह नहीं था। तो उस जगह में दौरान गिए जाने के लिए देखे कि इसमें गिर गया, तब तो हम लोग तुरंत रेस्क्यू टीम को खबर दिए। वो बच्चे मैंने कैसे गिरे थे, वो कोयला निकालने गए थे क्या? देखिए, कोयला तो वहाँ रेजिंग नहीं होता है, ठीक है, कोयला वहाँ निकलता नहीं है। हाँ, पुराना खदान था, हो सके वो लोग कोशिश करने गया होगा या कुछ करने गया है, इसी के दौरान एक संतोष मरांडी बोल के वो गिर गया उसमें, उसी वहाँ फुटबॉल खेल के आ रहे थे वो लोग। आने के बाद वो संतोष मरांडी वहाँ रुक गया, वो देखा कि वो निकलने में लेट हो रहा, तो दो लड़का आरो विनय मुर्मू
और एक तो लड़का, दोनों मिलके गए उसको निकालने के लिए। निकालने के लिए गए तो उसमें विनय मुर्मू गैस रहा, गैस का कारण वो वहाँ गिर गया। तब उसका साथ जो रहा वो पीछे से भाग आया। भाग आने के बाद वो मोहल्ला में हल्ला किया कि देखो ऐसा सा बात है। वहाँ गया संतोष, गिर गया था संतोष को लाने गया विनय, विनय भी फंस गया उसमें। यार कोई मत जाओ निकालने के लिए। फिर भी हुआ, कालीचरण बोल के एक लड़का काले बैठा हुआ था, वो टीवी देख रहा था क्लब में, उसको खबर मिला कैसा सा बात है। वो आके दौड़ के खदान में चल गया निकालने के लिए, निकालने गया वो भी डेट कर गया। ये मैंने एक संतोष को बचाने का चक्कर में दो जना डेट कर गया। उसके बाद फिर जब आप लोग लाश को निकालने के लिए क्या प्रयास किए? देखिए हम लोग उस दिन इतवार का 6 बजे से हम लोग गोटा होल नाइट, सुबह 5 बजे 5:30 बजे तक हम लोग खदान के पास थे। प्रशासन, हम लोग लोकल, मेरा जितना लड़का लोग और वो आदिवासी ग्राम का अगल बगल का सबको मिलकर रहे, लेबर लेकर वहाँ सफा फा कराए, कोशिश किए। फिर कोलेरी, चिनाकुरी कोलेरी से वो जो कैपलैन होता है, लैंप होता है कि गैस को जो देखता है, गैस लगने के लिए जो गैस का जो सेफ्टी लैंप होता है, वो लैंप लिया के वहाँ चेक किया गया, देख रहा कि लैंप बुझ जा रहा। तब हम लोग को मालूम हुआ कि यहाँ गैस है। कौन सा गैस है वहाँ पे? मीथेन ना, कार्बन डाई मोनोऑक्साइड गैस होगा, कोलेरी में वही गैस होता है। अच्छा, उसी कारण फिर हम लोग कोशिश किए लोकल लड़का लेके, लेबर लेके कोई उपाय से निकाल दिया जाए, लेकिन गैस का कारण हम लोग सक्सेस नहीं हुए। दूसरा दिन हो गया, हम लोग सुबह हो गया, फिर हम लोग घर आए, घर से फिर फ्रेश हो गए, फिर वहाँ पहुंचे, देखे कि हम लोग से कुछ नहीं होगा। तब हम लोग प्रोग्राम किए, रेस्को के बोले, रेस्को बोला हम लोग से होगा नहीं, उसका 5 फुट बाय 4 फुट का डायमीटर का होल बना दीजिए, तो हम लोग सिलेंडर लेके जाएंगे तब निकाल सकते। वो लोग आया था सिलेंडर लेके जा रहा था, लेकिन मुँह डायमीटर इतना छोटा था, उसका हेलमेट और सिलेंडर अटक जा रहा था, वो लोग सक्सेस नहीं हो रहा था। तब हम लोग वहाँ से दूसरा दिन फिर हम लोग सब वहाँ का लेडीज, आपका वहाँ का महिला लोग, आदिवासी सब मिलकर हम लोग एमएलए साहब के पास गए। हम लोग का एमएलए उज्जवल चटर्जी फंस गए, दादा को जाकर बोले कि दादा ऐसा सब बात है, 3 लड़का वहाँ फंस गया, देखिए 3 दिन हो गया, 3 दिन होने के बाद हम लोग निकालने नहीं सके। हम लोग बहुत कोशिश किए, प्रशासन भी कोशिश किया, नहीं हुआ, तो आप इसका व्यवस्था कीजिए। तब दादा बोला हमको कि तुम चलो हुआ, इन लोग को लेके जाओ, तुम रहो, तुम्हारा साथ चलो, हम हुआ जाएंगे, जाके हम देखे व्यवस्था कर रहे हैं। तब तो उसी दौरान मेरा माँ उसी समय 10 बजे डेट कर गई। हम दादा को वहाँ से आए, आके देख रहे मेरा माँ डेट कर गई। तो हम दादा को बोले दादा मेरा माँ डेट कर गए, तो दादा बोला कि तुम घर में रहो, हम जा रहे हैं। दादा हुआ गया, जाके डीएम से किनसे बात करके एनडीआरएफ बोल के टीम कलकत्ता से टीम मंगवाए, मंगा के वहाँ दूसरा दिन से काम शुरू हुआ। 2 जेसीपी लगा, दूसरा मेन हॉल करके उसका बाद तीनों लाश का बरामद किए। ये जो लाश हम लोग आज वहाँ मिला ग्रामवासी को, हम लोग निकालने सके टोटली उज्जवल चटर्जी हम लोग के एमएलए के द्वारा ही हुआ। हम लोग उसी के पास गए थे, हम लोग का काम एमएलए साहब द्वारा हो गया। देखिए फैमिली तो पुअर है, इसीलिए तो वैसे ही काम वो लोग करता है। कोई नौकरी नहीं है घर में, कोई नौकरी करता भी नहीं है। तो हम लोग लाश निकालने के बाद जो लोग का पोस्टमार्टम कराना, गाड़ी करना, उसको दफन करवाना, जो जो हम लोग का उन लोग का है सिस्टम से हम लोग करवाएं। उसका बाद दादा बोला कि जो ये लोग का काम क्रिया होता है, भोज होता है, टोटली दादा बोला कि तुम लोग का 1 रुपया भी कहीं से लेना भी नहीं, हेल्प भी नहीं करना, किसी का चाहिए हम टोटली हेल्प करेंगे। हमको भी बोला कि तुम अपना घर में माँ का काम करो, हम इन लोग का टोटल काम हम कर देंगे। यही बोल के अब देखिए उन लोग का काम दादा करेंगे। आज हम लोगों ने देखा जब बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आए, उन्होंने गाँव वालों से बात किया, वो लोग कह रहे थे कि इस गाँव में अब तक भी एक घर नहीं बना है पीएम का जो स्कीम उसके तहत, हाउस फॉर ऑल, ऑल के तहत। हाँ हाँ, वो घर देखिए सही बात है, घर वहाँ नहीं बना। घर नहीं बनने का कारण है कि वहाँ हाउस फॉर ऑल जो प्रधानमंत्री आवास योजना बोलते हैं लोग, वो जो बन रहा है उसका नियम का तहत उसमें अपना जमीन होना चाहिए, रजिस्ट्री जमीन, जिसका दलील उसका बैंक अकाउंट, पैन कार्ड, वोटर कार्ड, आधार कार्ड,
टोटल रहेगा, अपना जमीन रहेगा, उसका बाद वो अप्लाई करेगा। अप्लाई करने का बाद जब उसका सेंक्शन हो जाएगा, 35,000 रुपया कॉर्पोरेशन में जमा देने होगा, उसका बाद वो घर स्टार्ट करेगा। घर स्टार्ट करने के बाद 4 स्टेप में पैसा उसको मिलेगा। फर्स्ट पिंथ लेवल वो करेगा तब उसको पैसा मिलेगा, उसका बाद लिंटन जाएगा तब पैसा मिलेगा। तो एक गरीब आदमी, उन लोगों के पास ना जमीन है, रजिस्ट्री जमीन है, ना दलील है, ना उन लोगों के पास पैसा है। एक आवास योजना शुरू करने के लिए 35,000 हुआ और यहाँ शुरू करने के लिए 90,000, तो 1.5 लाख कैश चाहिए और अपना रजिस्ट्री जमीन चाहिए, तब वो आवास योजना का घर अप्लाई कर सकता है, घर उसको मिल सकता है। हम लोग इसका ये जो नियम है, ये केंद्र सरकार का नियम किया है, केंद्र सरकार का नियम के द्वारा ये आवास योजना बन रहा। हम लोग इसका लिए कॉर्पोरेशन का बाहर में टोटल काउंसिलर, मेयर साहब और CPM का काउंसिलर सब मिल के हम लोग एक प्रदर्शन किए थे कि नियम के द्वारा गरीब जो है उन लोग का घर नहीं मिलेगा। आज ये लोग आके बोलेगा घर नहीं है, द्वार नहीं। ये लोग ऊपर से खबर लेके देखो कि इसलिए नहीं बन रहा। हम 460 आदमी का ये वार्ड में फॉर्म फिलअप किए हैं, 17 आदमी का नाम हमको जमा देने दिए, 17 आदमी का दलील मिला। 17 आदमी में 7 आदमी 10,000 करके जमा दिया, अभी भी 10 आदमी जमा देने नहीं सका। हम तो खुद इतना फॉर्म भरे हैं कि मेरा सबसे ज्यादा ई वार्ड में घर बनता, जमीन नहीं, जमीन का कारण नहीं बन रहा। मैंने आप क्या कह रहे हो, प्रोसेस ठीक नहीं, प्रोसेस टोटली गलत है केंद्र सरकार का। ई वाला ओपन करे, जनसाधारण को बोलने से नहीं होगा कि इसका घर नहीं मिल रहा, उसको ई नहीं मिला। पहले देखिए कि किस लिए नहीं मिला, क्यों नहीं मिला। और मेरा कर्तव्य, हम सुबह से शाम तक घूरते हैं वार्ड में, हम हमेशा गरीब का साथ रहते हैं, हम अपना मोहल्ला का साथ रहे, हम विदेश नहीं घूरते हैं। नहीं, एक बार और कहा गया वहाँ पे, हम लोगों ने देखा कि अब तक वहाँ पे जो बेवा पेंशन है, विडो जो पेंशन हम लोग बोलते हैं, वो भी बहुत से लोगों को नहीं मिला। हाँ, नहीं मिला। देखिए, हम काउंसलर बने हैं 2015 अक्टूबर, 16 अक्टूबर में शपथ लिए, और विधवा पेंशन 2013 का लास्ट बना था आगे बोर्ड में, उसका बाद एक भी विधवा पेंशन या ओल्ड एज पेंशन या हैंडीकैप पेंशन एक भी नहीं हुआ, न्यू नहीं हुआ। अच्छा। जो पुराना था, कितना आदमी बंद था, वो वाला हम चालू कराए। हम पूछे कि किस लिए नहीं बन रहा, तो हमको पता चला कॉर्पोरेशन में केंद्र से आगे वाला जो सरकार CPM सरकार एक तो लिस्ट भेजा रहा कि इतना आदमी मेरा पास है, इसको पेंशन मिलना चाहिए, उस हिसाब से केंद्र पैसा भेजता है, भेज रहा। उसमें क्या हुआ कि दिन के दिन तो हम लोग का एज बढ़ रहा, तो ओल्ड एज तो होगा, ये उन लोग का दिमाग में नहीं था कि ओल्ड एज उम्र होगा तो ओल्ड एज हो रहा, नया तो आएगा, इसीलिए तो उसको ऐसा लिस्ट नहीं भेजना चाहिए। तो CPM का जो लिस्ट भेजा वो तहत पैसा आ रहा, और वो पैसा में जिसका पुराना है उसको मिल रहा, नया हम लोग जब भी दे रहे हैं तो बोल रहा केंद्र पैसा नहीं भेज रहा, इसलिए नहीं हो रहा। अब यहाँ हम लोग का यहाँ खदान के पास या माझी बस्ती में आके बोलने से हमको अच्छा लग रहा है, थोड़ा उन लोग भी हम लोग साथ हेल्प करके केंद्र में एक लेटर लिखे, हम लोग का साथ दे कि हम लोग भी उसका काम करें। हम लोग भी चाहते हैं कि ओल्ड एज पेंशन मिले, उसका घर मिले, उसका लड़का बच्चा का पढ़ाई अच्छा हो, हम लोग भी चाहते हैं। हम लोग चाहते हैं, इसलिए तो वार्ड में पड़े हैं। पॉलिटिक्स तो खैर अपना काम करते हैं, जो लोग होते हैं वहाँ। हम लोगों ने देखा कि जब उन्होंने क्वेश्चन किया कि चावल के बारे में क्या राशनिंग साहब से मिलता है, तो उसमें भी लोगों ने शिकायत किया कि नहीं, हम लोगों को प्रॉपर राशन नहीं मिलता है। देखिए, चावल जिसका BPL कार्ड है उसका तो मिल ही रहा, सबको 35 किलो का चावल नहीं मिलता, उनको भी नहीं मालूम, हमको लग रहा था वो ऐसा बोल रहे हैं। अंतोदय कार्ड जिसका रहता है उसका 35 किलो चावल आटा दोनों मिला के मिलता है। अगर काउंसिलर का हाथ में रेशन कार्ड बनाना होता तो जितना वो मोहल्ला में आरो मेरा वार्ड में है, बहुत ही गरीब आदमी है, हम सबका चाहते अंतोदय कार्ड हो जाए, हम खुद खड़ा होकर कर देते अगर मेरा हाथ में रहता। ये काउंसिलर का हाथ में है कार्ड बनाना, काउंसिलर ने किया, काउंसिलर चाहे काउंसिलर का अपना घर से देगा, सरकार है मेरा, सरकार मेरा, लेकिन उसका भी तो नियम है, कुछ नियम हिसाब से ना हो रहा। फॉर्म सबको भराया, फॉर्म भरे हैं, अब नया फिर फॉर्म भरे हैं, देखिए अब फिर आएगा कार्ड। हम अपना खुद ही टेबल में बैठ के 400 आदमी के अगला बार रेशन कार्ड का फॉर्म भरे थे, अपने से जमा दिए थे, मेरा 2 लड़का खटाए थे अपने से जमा, उसमें 390 का कार्ड आ गया है। कार्ड तो जैसे नहीं था उस हिसाब से भी कार्ड बहुत बन रहा, बना रहे हैं। और
हमको ये नहीं लगता कि सबको नहीं मिलता, कुछ आदमी होगा कि चावल थोड़ा कम मिलता होगा। और एजुकेशन का क्या सिस्टम है? हम लोगों ने देखा कि वहाँ एजुकेशन के बारे में लोगों ने इतराज़ किया कि यहाँ पे सामने कोई स्कूल नहीं, जिससे कोई जगह वहाँ के जो बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे। देखिए एजुकेशन का बारे में अगर ये है, हम लोग का उस जगह में जहाँ घटना घटा आकमन बगान माझी पारा वो एरिया, 1 किलोमीटर का अंदर हिंदी स्कूल, उर्दू स्कूल, बांग्ला स्कूल है। अब आप बोलिए कि हर एक मोहल्ला मोहल्ला स्कूल होगा, उसी का बगल में आल्डी बांग्ला प्राइमरी स्कूल, उसी का सामने उर्दू मीडियम प्राइमरी स्कूल, उसी का बम्बचारी के सामने काली मंदिर के पास हुआ हिंदी मीडियम स्कूल, तीनों स्कूल है। गरीब आदमी जो है, जो हम लोग का लोकल है, सब स्कूल हुआ का लड़का लोग मेरा आल्डी स्कूल में प्राइमरी स्कूल में पढ़ता है, मिड डे मील में आता है, हम तो लोग से भेंट करते हैं, सब टोटल लड़का था। आगवन बगान माझी पारा, आगवन बगान बाउड़ी पारा, डोम पारा, सब लड़का तो मेरा आल्डी में है, मेरे वार्ड में है, 1 किलोमीटर का अंदर है सब स्कूल। हाँ सब स्कूल, उन लोग का जानकारी नहीं, असल में उन लोग तो हवा में खबर लेता ना, फील्ड में घूरता नहीं ना। उन लोगों का मालूम है 1 किलोमीटर में है। उन लोग से कौन मुराद है, किसके बारे करना चाह रहे हैं? वो जो आके आज बोले हैं, हम सुने जो आए थे, कौन कौन बीजेपी का प्रेसिडेंट आरो कौन कौन हम लोग का मंडल का ही है लोकल का, वो लोग बोल रहे थे, हम सुने वहाँ से, भाई लोग हमको फोन भी कर रहा था, मेरा लड़का लोग भी बोल रहा था देखिए ऐसा सब आता है। हम लोग जब एक तो बंगला में बात है कि घोला जले सबाई माँ धोते से सब काम, जब हम लोग रात जग के इधर उधर दौड़ के खड़ा होकर काम कर दिए, तब वो लोग आज आया हमदर्दी दिखाने के लिए। ये हमदर्दी पहले से देखा था, थोड़ा हमको लगता है आरो देखाए, थोड़ा हम लोग का गरीब जनता का हेल्प होगा। सर चलते चलते मेरा ये आखिरी क्वेश्चन ये है कि ये तो सच है कि वो जो 3 परिवार हैं उन लोग पे गम का पहाड़ टूटा, हम लोग उनके साथ हैं। आज हम लोगों ने देखा कि बीजेपी वाले ने कुछ फाइनेंशियल उनको हेल्प भी किया, आप परिवार के लिए क्या करना चाहते हैं? देखिए हम भी तो मैंने पर्सनल तो हम वैसा कुछ है नहीं कि पर्सनल हम कुछ करेंगे, और ये भी बात नहीं है कि हम किसी से ऐसे ऐसे करके हम कुछ कर सकेंगे, जो सही है हमारा तन मन धन से हम साथ में है, जहाँ जहाँ हेल्प होगा मेरा सीनियर जहाँ जहाँ है, जहाँ से हेल्प होगा उन लोग का टोटल हेल्प में हम है, उन लोग के साथ रहेंगे, आगे भी रहे, आज भी रहेंगे और बाद में भी हम है। MLA साहब से बात हुआ है, बात होने के बाद उन लोग अभी शादीशुदा भी लेडीज है, शादीशुदा लेडीज दो एक जना है, उसका 4 बच्चा है, एक ठो का एक बच्चा है, एक ठो अनमेरिड है, कालीचरण अनमेरिड है। तो MLA साहब से भी बोले कि लोग परिवार बहुत प्रसन्न, तो आपकी है MLA, आपका है, सरकार आपका है, हाँ वो तो है, तो उन लोग अगर आप लोग चाह लीजिएगा तो कुछ कोशिश तो करेंगे, काम जरूर करेंगे, कोशिश उसका परिवार चलता रहे। हाँ हाँ उसका साथ हम लोग साथ सब समय साथ है, और हम लोग बरसाती मेढक नहीं है कि बरसात होगा आएंगे टैक टैक करेंगे फिर चल जाएंगे, वो बात नहीं। हम लोग जमीन में रहने वाला वार्ड का मामला है, वार्ड में 24 घंटा रहते हैं, हर एक मोहल्ला हम जाते हैं, डोर टू डोर सबसे मेरा कनेक्शन है, चाहे वो कोई भी पार्टी का हो, कोई भी जात हो, कोई भी मोहल्ला, मेरा पास वो नहीं है। हम लोग हमको जनता खड़ा किया है, जनता का हेल्प के लिए, जनता के लिए हम खुद से काउंसलर नहीं बने, वह लोग हमको बनाया, तो कुछ है हम अगर कुछ हेल्प करने से मेरा थोड़ा अच्छा लगेगा, उधर से पाएंगे कोई पार होंगे तो लोग भी बोलेगा नेपाल जाइए पानी पी लीजिए, थोड़ा हमको भी खुश लगेगा कि हाँ हम कुछ कर सके, हम तो लोग साथ है 24 घंटा रहेंगे। हम वहाँ भी गए थे, बड़ों को भी बोले उधर में जो भी गड्ढा है टोटल डोजरिंग होना चाहिए, और कल डोजरिंग हुआ भी, आज माइकिंग भी हो रहा। चलिए हम लोग उम्मीद भी करते हैं कि उनके परिवार के साथ कुछ अच्छा हो। आपने हमसे बात किया इसके लिए थैंक यू, धन्यवाद, आपको भी धन्यवाद, आपका मीडिया को भी धन्यवाद।